रुख करते हैं सिल्लावाली का। हमारे नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर सिल्लावाली डॉक्टर शीजा रहमान की क़यादत में TMO सिल्लावाली का अमला भरपूर बारिश में जगह जगह से बारिश के पानी की निकासी को रवा करने के लिए भरपूर मेहनत और लगन से अपनी कोशिश कर रहा है। असिस्टेंट कमिश्नर सिल्लावाली डॉक्टर शीजा रहमान का मजीद कहना था कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा की हदायत को मद्देनजर रखते हुए शहर सिल्लावाली और गिरदोनवा में मौजूद तमाम गंदगी को तलफ करके सरसब्ज़ शादा बनाया जाएगा और इसके लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। इनका मजीद कहना था कि हमने पहले से ही मानसून बारिशों के सिस्टम से निपटने के लिए अपने तमाम मुलाजमीन को हाई अलर्ट रहने के अहकाम जारी कर रखे हैं। असिस्टेंट कमिश्नर सिल्लावाली खुद भी फील्ड में मौजूद दिखाई दे रही हैं।